मेरे सभी दोस्तों को, मेरे भाई इस वीडियो को गौर से देखना और कोई भी मुसलमान स्किप मत करना। अगर ये नहीं देखी तो मेरे भाई आप लोग बहुत बड़ी बात से महरूम हो जाओगे। 11 और 12 मार्च को एक ऐसी आवाज़ सुनाई देगी 3 बजे सिर्फ मुसलमानों को। गौर से सुनो। सबसे पहले ये वीडियो देखें। पूरी दुनिया के उलमा इकराम से बात साबित हो चुकी है कि आने वाले 10 और 11 मार्च को रात के करीब 3 बजे आसमान से एक आवाज आएगी और उस आवाज को सुनने के बाद हर एक इंसान की नींद उड़ जाएगी। लोग अपनी नींद से उठकर बैठ जाएंगे और उस आवाज का असर सिर्फ और सिर्फ मुसलमान पर ही होगा। लोग नमाज पढ़ने लगेंगे, कुरान पढ़ने लगेंगे, दुआएं मांगने लगेंगे और आसमान में चारों तरफ रोशनी ही रोशनी छा जाएगी। और वो आवाज कुछ यूं होगी, उठो मुसलमानों, सहरी का वक्त हो चुका है। जी हाँ, आप सबको मेरी तरफ से एडवांस में रमजान मुबारक। और आप इस वीडियो को अपने हर एक दोस्त को शेयर करना और उन्हें भी रमजान मुबारक की बात पेश करना। अस्सलाम।